अस्सलाम वालेकुम। आज हेड ऑफ़िस की तरफ आया हुआ था मैं, और यहाँ पे मैं देख रहा हूँ कि बहुत ज़्यादा काम होता हुआ नज़र आ रहा है। वो जो बिल्डिंग हमें नज़र आ रही हैं वो जी बैरिया हाइट्स आप देख सकते हैं, और ये सामने मेरे है जी प्रीसेंट 4। और प्रीसेंट 4 में इफ़ यू कैन सी, ये देखा, ये जी घर बनना शुरू हो चुके हैं यहाँ पे प्रीसेंट 4 में कंस्ट्रक्शन। ये इस वक्त सबसे पहला प्रीसेंट है 500 यार्ड का, जो जहाँ पे कंस्ट्रक्शन जो है वो शुरू हुई है।